नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल से आपको आगाह करते चलें। आज जुमा के रोज़ मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। तहम बलाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, इस्लामाबाद और शुमाली मशरकी पंजाब में मतलब जज़वी अबर आलूद रहने के अलावा तेज़ हवाओं, आंधी चलने और गरज चमक के साथ कहीं कहीं बारिश का इम्कान है। इस दौरान बाज़ मकामात पर तेज़ बारिश और जालाबारी भी मुतवक्के है। गुज़श्ता 24 घंटे का मौसम इस्लामाबाद, खित्ता पोठुआर, वस्ती पंजाब, कश्मीर, बलाई खैबर पख्तूनख्वा में चंद मकामात पर तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश हुई। तहम मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम खुश्क और गर्म रहा। सबसे ज्यादा बारिश मिलीमीटर पंजाब रावलपिंडी, शमशाबाद 54, ग्वालमंडी 44, न्यू कटारिया 45, कचहरी 32, पीर बधाई 26, चकलाला 21, चकवाला 48, इस्लामाबाद सिटी 44, सैदपुर 34, मंगला 16, कोट अद्दू 13, सियालकोट एयरपोर्ट 12, शेखपुरा 10 और लाहौर एयरपोर्ट, डेरा गाजी खान मुल्तान सिटी 3, नूरपुर थल 1, कश्मीर कोटली 29, मुजफ्फराबाद एयरपोर्ट 10, खैबर पख्तूनख्वा दीर 18, मारब जब्बा 15 और बालाकोट 6 और सईदुल शरीफ चित्राल कलाम में 1 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। आज रिकॉर्ड किए गए ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत के मुताबिक शहीद बेनजीर आबाद 49, दादो 48, सकरंड और तुरबत में 47 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया।